तेरे नसीब में मैं के नहीं, तेरे नसीब में। कितनी देर में चलते हैं नंबर? नंबर तो तुरंत चल जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अभी तो नहीं चल रहे हैं। यही है कि सेटिंग नहीं काम करती है FM mode. और कभी कभी ना वो अपने आप AUX अलग mode. अलग वो आ जाती हैं, अजीब भाषा। मतलब जब नंबर चलते हैं तो ये फंक्शन वर्क नहीं करते? फंक्शन वर्क करते हैं। अच्छा। जैसे हमने लगा लिया, पैच लगा लिया, हाँ हाँ अभी चलेंगे सब। हाँ और कभी कभी पैच अपने आप चेंज हो जाती है, रुक जाती है। हाँ और कभी कभी अभी जैसे अभी तो ठीक चल रहा है मान लो, हाँ। है उसके बाद कभी कभी अपने आप उल्टा सीधा लिख के आ जाता है, ऐसे अपने आप ही running, अच्छा। उसमें कभी कुछ जैसे पैच चल रहा है रेगुलर चल, वो कभी कभी नहीं रुकता है। अच्छा, अगर ना वो यहाँ डिस्प्ले में कभी कुछ लिख के आता रहेगा, अपने आप चेंज होता रहेगा। चलो तो फिर 10-5 मिनट चलने दो इसको, तभी पता चलेगा फिर, क्योंकि अभी नहीं चल रहा है ना कुछ भी। क्योंकि जब तक फॉल्ट सामने नहीं होगा ना तब तक कुछ नहीं कर सकते, सामने होना चाहिए। नमस्कार जी, जय माता दी, जय श्री राम। वीडियो आप आगे देख चुके होंगे कि वीडियो में प्रॉब्लम क्या है। भैया ने बताया कि इनके कीबोर्ड में नंबर भागते हैं ऑटोमेटिक, ठीक है, और सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है। तो प्रॉब्लम जो है कुछ नया समझ में आया इसके अंदर। काफ़ी देर इसको चालू करके रखा, चेक किया कि क्या प्रॉब्लम आती है, क्योंकि जब तक हमारे सामने नहीं आएगी प्रॉब्लम कैसे सॉल्यूशन करेंगे। तो जो मुझे समझ में आया प्रॉब्लम वो ये है कि देखिए, पावर ऑफ होते समय ना डिस्प्ले में सिर्फ पावर ऑफ लिख कर आना चाहिए। चांदनी कुछ कहा, चांदनी जो भी नर प्यार कर, ओ प्यार कर। अब सिचुएशन ये थी कि हो गया। पावर ऑफ के टाइम पे नंबर नहीं आने चाहिए, वो आ रहे थे उस टाइम, है ना, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। अगर वो चीज़ आपकी सॉल्व हो गई है तो हो गया समझो। हाँ, ये अच्छा है। और इसको ऑफ करते हैं, ठीक है, हो गया ये। बाकी इसको अब आधा घंटा बजाओ मेरे यहाँ पे, फिर लेकर जाना, ठीक है।